स्वराज, जॉन डियर, न्यूलैंड, महिंद्रा, कुबोटा, आइसर, मेस्सी, फार्म ट्रैक, पावर ट्रैक, सोलिस, इतनी सारी ट्रैक्टर कंपनियां हैं। पूरी की पूरी ट्रैक्टर इंडस्ट्री हमारी वीडियो देखती है। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में आपके लिए बहुत ही खतरनाक चैलेंज लेके आए हैं। अगर आप इस ट्रैक्टर को पहचान के बता दोगे कि कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर है, तो आपको नाम अगली वीडियो में जरूर लिया जाएगा। अगर आपने पहचान लिया है कि कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर है, तो हमारे चैनल का सब्सक्राइब बटन दबा दो, हमें पता चल जाएगा कि आपने इस ट्रैक्टर को पहचान लिया है। और कमेंट करके जरूर बताना आपके पास कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर है।